अरे नहीं यार, मेरे मम्मी पापा की ना बहुत सारी प्रॉपर्टी है। अच्छा। और वो प्रॉपर्टी मेरी तभी हो सकती है जब मेरी 30 तारीख से पहले शादी हो जाए। अच्छा, और अगर 30 के बाद होती है तो आधी प्रॉपर्टी तो होने वाले पति के नाम करनी पड़ेगी। अच्छा। हेलो, वो तू गई नहीं अभी तक? और सुन, वो बड़े वाले पिंटू को ना बड़े वाले पिंटू को वॉशिंग मशीन में से निकाल लेना। हाँ, सूख गया होगा अब तक। हाँ, ओके बाय। तुम अपने बच्चों को वॉशिंग मशीन में रखते हो? नहीं, मैंने पहले स्कूल में ही डाला था, सारा दिन गंदा होके आ जाता था। मैंने सोचा वॉशिंग मशीन में डाले, कम से कम साफ तो रहेगा। तुम भी ना इतने बदतमीज हो, मतलब इतने मासूम से बच्चे होते हैं। मुझे पता है मैडम, मासूम होते हैं, लेकिन मेरे वाले नहीं है। इतने गंदे बच्चे। छोटा वाला चिंटू है ना, जो उसके मैं स्कूल गया कल,